देखिए गाइस हम लोग चिड़ियाघर घूम के निकल रहे हैं अभी। देखा है ना, ये हमारे दोस्तों लोग का है फेस। प्रकाश सबन के सिखा दिले कैसे निकले का। देख सकते हैं हम लोग आए थे चिड़ियाघर घूमने के लिए, घूम लिया है। चिड़ियाघर घूम के हम लोग जा रहे हैं, यही है चिड़ियाघर।